जैसे कि गाइस देख सकते हैं मेरे घर में बारिश हो रही है। मैं आपको बारिश के बारे में 2 बातें बताना चाहता हूँ जिनका आप लोग खास ख्याल रखेंगे। तो बारिश में बाहर नहीं निकला करें, तंबू को नहीं छुआ करें। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।